दोस्तों स्ट्रक्चर के अंदर आपको अलग अलग लेवल पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ बीम देखने को मिलेंगे। कहीं पर आपको प्लेन्स बीम देखने को मिलेगा, कहीं पर फ्लोर बीम देखने को मिलेगा, कहीं पर ग्राउंड बीम देखने को मिलेगा। आज का टॉपिक दोस्तों यही है, टाइप्स ऑफ बीम इन हाउस कंस्ट्रक्शन। ग्राउंड बीम की बात करें दोस्तों तो ये आपको ग्राउंड लेवल पर देखने को मिलेगा। जितने भी हमारे बीम्स है उसका प्राइमरी फंक्शन ये कि स्लैब से आने वाले लोड को ट्रांसफर करना कॉलम के ऊपर, और कॉलम दोस्तों फिर ट्रांसफर करेगा फाउंडेशन को, और फाउंडेशन सब सॉइल को ट्रांसफर करेगा। तो ग्राउंड बीम दोस्तों आपको ग्राउंड लेवल पर दिखेगा। ये कॉलम्स को जकड़ने का या बोल दो कि प्रॉपर तरीके से ग्रिप करने का भी काम करेगा। प्लिंथ बीम की बात करें दोस्तों तो ये ग्राउंड लेवल से थोड़ा सा ऊपर देखने को मिलेगा। प्लिंथ बीम के बाद ही एक्चुअली में हमारा लिविंग यानी घर स्टार्ट होगा।